ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن ينال التقوى منكم مؤسس حاضرین بہت ہی اختصار کے ساتھ صرف تین باتیں آپ کے سامنے رکھ کر اپنی بات ختم کرنے کا ارادہ کرتا ہوں. پہلی بات یہ ہے کہ جو قربانی ہم کرنے جا رہے ہیں یہ قربانی ایک عبادت ہے اور اتنی عظیم عبادت ہے یہ قربانی کہ اللہ رب العالمین نے ہم سے پہلے تمام آسمانی مذاہب کے اندر بھی اس کی مشروعیت کو قرار دیا تھا. جس طریقے سے روزے کے بارے میں ہم جانتے ہیں کہ ہم سے پہلے بھی امتوں پر روزے فرض کیے گئے تھے. قرآن کریم اللہ رب العالمین نے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون. اسی طریقے سے قربانی کے تعلق سے بھی اللہ رب العالمین نے فرمایا ولکل امۃ جعلنا منسکا لیذکروا اسم اللہ علی ما رزقہم من بہیمۃ الانعام کہ ہم نے ہر امت کے لیے قربانی کے طریقے بنائے تاکہ لوگ ان چوپایوں پر اللہ رب العالمین کا نام لیں جو اللہ رب العالمین نے ان کو عطا کیا ہے. اسی طریقے سے بہت سی ایسی عبادتیں ہیں جو صرف ہم پر ہی فرض نہیں قرار دی گئی بلکہ ہم سے پہلے کی امتوں پر بھی فرض قرار دی گئی ہیں. آپ اس سے اندازہ لگا سکتے ہیں کہ قربانی کی کیا اہمیت ہے اسلام کے اندر. اور قربانی کی اہمیت کا اندازہ آپ اس طریقے سے بھی لگا سکتے ہیں کہ اللہ کے پیارے حبیب جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی پوری زندگی قربانی کی. یہاں تک کہ غربت اور مفلسی کے ایام میں بھی آپ نے بڑی پابندی سے اس کو ادا کیا اور آپ نے اپنی امت کو بھی سخت تاکید کی قربانی کرنے کی. ابن ماجہ کے اندر ایک صحیح روایت ہے ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں من وجد ساعتاً فلم یضحی فلا یقربن مصلی, کہ جس کے پاس قربانی کرنے کی وسعت ہے, جس کے پاس قربانی کرنے کی استطاعت ہے, اتنی دولت ہے کہ قربانی کا جانور خرید کر قربانی کر سکتا ہے, اس کے باوجود وہ قربانی نہیں کرنا چاہ رہا ہے
तो वह हमारी ईदगाह के करीब भी ना आए, वो हमारी ईदगाह के इर्द गिर्द नजर ना आए। आप अंदाजा लगा सकते हैं कि अगर एक शख्स कुर्बानी करने के बावजूद, इस्तेआत रखने के बावजूद कुर्बानी नहीं करना चाह रहा है और आप उसको कह दें कि हमारी ईदगाह में नहीं आना है, तो उसको कितनी तकलीफ होगी, उसको कितनी दर्द और कितना होगा उसको, और वो मजबूर हो जाएगा नहीं मैं कुर्बानी जरूर करूंगा। इसी तरीके से और भी बहुत सारी हदीसें हैं जिससे कुर्बानी की अहमियत का अंदाजा लगाया जा सकता है, लेकिन यहां वक्त इतना नहीं है कि मैं बहुत ज्यादा बातें आपके सामने रखूं। ये कुर्बानी एक यादगार है सैयदना इब्राहिम अलैहिस्सलाम की, उनके जज्बे फदाकारी की यादगार है, और आज हम उसी सुन्नत इब्राहिमी को अदा करते हैं। इब्राहिम अलैहिस्सलाम की आप पूरी जिंदगी पढ़ें तो आप शायद कहें कि कहीं कोई ऐसा वक्त या कोई ऐसा महीना या कोई ऐसा साल गुजरा हो जिसमें अल्लाह रब्बुल इज्जत ने उनको आजमाया ना हो। पूरी जिंदगी उनकी आजमाइश से भरी हुई, उसके बावजूद उन्होंने अपनी पूरी जिंदगी रब की रजा, रब की बंदगी के लिए वक्फ कर रखी थी। कहीं उन्होंने कुफत और घबराहट का एहसास नहीं दिलाया अपनी उम्मत को कि अल्लाह रब्बुल आलमीन बार बार आजमा रहा है, मैं अल्लाह रब्बुल आलमीन की बंदगी छोड़ता, नहीं, बल्कि जितना अल्लाह रब्बुल इज्जत ने उनको आजमाया उनकी तौहीद, अल्लाह रब्बुल आलमीन पर उनका एतमाद और तवक्कुल उतना ही ज्यादा मजबूत होता चला गया। कदम कदम पर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उनको आजमाया, कभी कौम की मुखालफत, कभी कभी वक्त के बादशाह के सामने और उसकी धमकी, सारी चीजें आप पढ़ी उनकी जिंदगी के अंदर। कहीं उन्होंने जर्रा बराबर भी किसी से खौफजदा और जर्रा बराबर भी मुतासिर नहीं हुए कि नहीं मैं डर गया आप लोगों से। यहां तक कि अल्लाह रब्बुल आलमीन की तौहीद की वजह से अपनी कौम को, अपने घर बार को, अपने अलवयाल को, अपने खानदान को खैराबाद कहना पड़ा तो भी उन्होंने कर दिया। कभी वक्त के बादशाह ने उनको धमकी दी कि मैं तुमको आग में डाल दूंगा वरना अल्लाह रब्बुल आलमीन की तौहीद को छोड़ दो, लेकिन इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने आग में कूदना पसंद कर लिया क्योंकि उनका ये एतमाद था, अल्लाह रब्बुल आलमीन पर उनको भरोसा था, अल्लाह रब्बुल आलमीन की तौहीद इस कदर मजबूत थी कि वो जानते थे कि ये आग भी अल्लाह रब्बुल आलमीन ही की तौहीद के ताबे, अल्लाह रब्बुल आलमीन के ताबे। और बहुत सारी आजमाइशें से वो गुजरे, उनमें सबसे बड़ी आजमाइश और सबसे बड़ा इम्तिहान जो था वो ये था कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उनको ख्वाब में दिखलाया कि तुम अपने बेटे जो एक लंबी उम्र के बाद अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उनको एक बेटे से नवाजा था, और वो बेटा जब चंद साल का हुआ तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उनको ख्वाब में दिखलाया कि तुम इसे ज़बह करो। अब चूंकि इब्राहिम अलैहिस्सलाम जानते थे कि अंबिया की जो ख्वाब होते हैं वो अल्लाह रब्बुल आलमीन की जानिब से एक तरह की वही होते हैं, अल्लाह रब्बुल आलमीन का हुक्म होता है, उन्होंने अपने इस ख्वाब का इजहार अपने बेटे से किया, और बेटा भी इतना सूझबूझ और इतना अकलमंद, इतना होशमंद था कि उसे ये मालूम था कि मेरे वालिद एक नबी की हैसियत थे, मेरे वालिद एक नबी हैं, और जो ख्वाब होता है नबियों का वो वही की शक्ल में होता है और वो एक अल्लाह रब्बुल इज्जत का हुक्म होता है। चुनांचे इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने अपने बेटे से जब इस ख्वाब का इजहार किया तो बेटे ने बहुत ही पुरसकून अंदाज में वालिद साहब को अपनी राय का इजहार कर दिया उनके सामने। वालिद ने कहा या बुनैया इन्नी अरा फिल मनाम अन्नी अज़बहुका फंदुर मा लका, कि मेरे बेटे मैंने तो ख्वाब में देखा कि मैं तुम्हें ज़बह कर रहा हूं। हालांकि इससे पहले उनको भी मालूम था कि मेरे वालिद मुझसे कितनी मोहब्बत करते हैं, एक लंबी उम्र के बाद अल्लाह रब्बुल इज्जत किसी को औलाद से नवाजे तो जाहिर सी बात है उसकी मोहब्बत का अंदाजा आप नहीं लगा सकते। उसके बावजूद वालिद साहब जब इस तरह की बातें कर रहे हैं तो बेटे ने भी जर्रा बराबर कोई उसमें चूं चिरा या कुछ और मशवरा देने की जरूरत नहीं महसूस की कि मेरे वालिद आप ये कौन सी कैसी बात कर रहे हैं, आप तो एक लंबी उम्र के बाद अल्लाह रब्बुल इज्जत ने मुझे एक बेटे की शक्ल में आपको दिया है और आप आज मुझे ज़बह करने की बात कर रहे हैं, ये एक शैतानी बात हो सकती है, ये शैतान आपको वरगला रहा होगा, इस तरह की बातों को आप छोड़ दीजिए, जाने दीजिए।
इस तरह की कोई बात इस्माइल अलैहिस्सलाम ने नहीं की, बल्कि उससे एक कदम और आगे बढ़ करके इस्माइल अलैहिस्सलाम ने मशवरा दिया, या अबती फाल मा तुमर सतजिदुनी इंशाअल्लाह मिन साबिरीन, कि ऐ मेरे वालिद, आपने जो ख्वाब देखा है वो ख्वाब नहीं है, बल्कि वो अल्लाह रब्बुल इज्जत का एक हुक्म है। इफ़अल मा तुमर, इसलिए आपको जिस काम को करने का हुक्म दिया गया है आप उस काम को कर डालिए। ये नहीं कहा कि मेरे वालिद आपने जो ख्वाब देखा है आप उसको कर डालिए, नहीं, आपने डायरेक्ट इस्माइल अलैहिस्सलाम ने कदम और आगे बढ़ करके कहा कि आपने जो ख्वाब देखा उसको नहीं, बल्कि आपके रब ने आपको जो हुक्म दिया है आप उस हुक्म की तामील में आगे बढ़िए। बहरहाल उसके बाद इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने कुर्बानी का वो नमूना पेश किया कि आज तक दुनिया उसकी मिसाल पेश करने से कासिर है। ज़बह करने के लिए बेटे को लिटा दिया, यहां तक कि छुरी गर्दन पर रख दी, और आखिर हुआ वही जो अल्लाह रब्बुल इज्जत को मंजूर था कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उनकी जगह एक मेढ़े की कुर्बानी दी, और अल्लाह रब्बुल इज्जत को उनकी ये फिदाकारी, उनकी ये कुर्बानी इतनी पसंद आई कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने उसके बाद हर उम्मत के लिए इसको लागू कर दिया। व तरकना अलैहि फिल आखिरीन सलामुन अला इब्राहिम, कि हमने इसे आखिर यानी बाद में आने वालों के लिए भी छोड़ दिया, अब क़यामत की सुबह तक जब तक मुसलमान इस दुनिया में रहेंगे इब्राहिम अलैहिस्सलाम की सुन्नत को बराबर जारी और सारी रखें। तो ये वही कुर्बानी है, वही सुन्नत इब्राहिमी है जो आज हम अदा करने जा रहे हैं, और इसमें अल्लाह रब्बुल इज्जत की तौहीद अपने जहन में रखना हमारे लिए बहुत ज़रूरी है, क्योंकि जो हम कुर्बानी इस सुन्नत इब्राहिमी को अदा करने जा रहे हैं इसका ना तो खून और न ही इसका गोश्त अल्लाह रब्बुल आलमीन क्या पहुँचता है, बल्कि हमारे दिलों में इब्राहिम अलैहिस्सलाम और दमारे दीन इस्लाम और अल्लाह रब्बुल इज्जत के सिलसिले में जो तौहीद है, जो अल्लाह रब्बुल इज्जत पर जो भरोसा है, हमारे दिलों में जो खलूस और लिल्लाहियत है, वो चीज़ अल्लाह रब्बुल इज्जत को मतलूब है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया ला यनालुल्लाह लुहूमुहा वला दिमाउहा वलाकिन यनालुहु तक्वा मिन, अल्लाह रब्बुल इज्जत को यहाँ तुम्हारे जानवरों का खून और उसका गोश्त हरगिज़ नहीं पहुँचता, बल्कि तुम्हारे दिलों का जो तकवा है ये चीज़ अल्लाह रब्बुल इज्जत को पहुँचती है। और यही चीज़ रमज़ान मुबारक के रोज़े में भी हमने देखा, इतना बड़ा त्यौहार और इतनी अजीम इबादतें अंजाम देने के बाद एक ही मकसद दोनों का अल्लाह रब्बुल इज्जत ने बतलाया, या अय्युहल लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस सियाम कमा कुतिबा अलल लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून, कि ताकि तुम तकवा अख्तियार करो, रोज़ा रखो एक महीना, क्यों, ताकि तुम्हारे दिलों में अल्लाह रब्बुल इज्जत का तकवा खौफ और डर पैदा हो। और यहाँ भी अल्लाह रब्बुल इज्जत ने वही बात कही कि लन यनालुल्लाहा लुहूमुहा वला दिमाउहा वलाकिन यनालुहु तक़्वा मिनकुम, अल्लाह रब्बुल इज्जत के यहाँ तुम्हारे जानवरों का खून और गोश्त नहीं पहुँचता है, बल्कि तुम्हारे दिलों का तकवा पहुँचता है, कि तुम्हारे दिलों में अल्लाह रब्बुल इज्जत का डर और खौफ और तकवा कितना ज़्यादा है, अल्लाह रब्बुल इज्जत की तौहीद कितनी ज़्यादा है। आज हमारे यहाँ तौहीद की कमी ही है कि हमारे बच्चे हमारी बच्चियाँ गैर मुस्लिमों के साथ शादी करने या उनके साथ भागने पर मजबूर हैं, क्योंकि हमने अपने बच्चों को तौहीद नहीं सिखलाई, हमने अपनी बच्चियों को तौहीद नहीं सिखलाई, हमने अपने बच्चों और अपनी औलाद को ये नहीं बतलाया कि अल्लाह रब्बुल इज्जत कौन सी शख्सियत है, कौन सी ज़ात है, और अल्लाह रब्बुल आलमीन का खौफ अपने दिलों में कैसे पैदा करना है। ज़रूरत इस बात की ही है कि आज हम अपने बच्चों को अकीदे की बुनियादी बातें, बेसिक बातें बतलाएं, चाहे वो स्कूल में पढ़ें, चाहे मदरसे में पढ़ें, कुछ भी कहीं भी पढ़ें, लेकिन हम अपने बच्चों को इतना तौहीद इतनी मजबूत करा दें कि वो फिर दुनिया की किसी भी गोशे में जाए हम मुतमईन रहे कि हमारा बेटा ज़रूर इस्लाम पर और दीन पर ही रहेगा। इब्राहिम अलैहिस्सलाम की पूरी ज़िंदगी आप पढ़िए, मुताला कीजिए, और अपने बच्चों के सामने उनके वाक़यात को बयान कीजिए कि देखिए उनको आग में डाला जा रहा है, उसके बावजूद वो कह रहे हैं कि मेरा रब एक ही अल्लाह है, तुम कुछ नहीं कर सकते, बादशाह उनको धमकी दे रहा है, कोई आम आदमी नहीं, कोई एक छोटी सी बस्ती के लोग नहीं, बल्कि वक्त का बादशाह, बल्कि तारीख ये भी बतलाती है कि पूरी दुनिया में जो चार बादशाह जो पूरी दुनिया पर काबिज थे उसमें से एक बादशाह नमरूद भी था, जो पूरी दुनिया पर काबिज था, पूरी दुनिया का बादशाह था, उसके बावजूद उसके सामने इब्राहिम अलैहिस्सलाम की तौहीद इस कदर मजबूत कि टस से मस नहीं हुए, और वक्त का बादशाह भी अपने मकसद में नाकाम हो गए। बहरहाल ये जो सुन्नत इब्राहिमी हम अदा करने जा रहे हैं, इस सुन्नत इब्राहिमी को अदा करने में भी हमें सुन्नत मुहम्मदी की पैरवी और इत्तबा करना हमारे लिए ज़रूरी है। इसी तरीके से जिस तरीके से हमने मुहर्रम अल हराम की रोज़ी जब हम रखते हैं
तो हम ये भी जानते हैं कि वो मुहर्रम अल-हराम जो आशूरा का रोज़ा कहा जाता है, वो हकीकत में मूसा अलैहिस्सलाम को फिरौन से निजात जो मिली थी उसी खुशी में यहूदी लोग रोज़ा रखते हैं। और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे पूछा कि तुम रोज़ा क्यों रखते हो, तो उन्होंने कहा कि भाई मूसा हमारे नबी को निजात मिली थी। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि फिर मूसा अलैहिस्सलाम तो मेरे भाई हैं और हम तुमसे ज़्यादा हकदार हैं कि हम उस दिन रोज़ा रखें। लेकिन अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने साथ ही ये भी अपनी उम्मत से बतलाया कि तुम जो रोज़ा रखना तो तुम एक दिन और पहले से मिलाकर रोज़ा रखना ताकि यहूदियों की मुखालफत हो सके। तो आज हम रोज़ा रखते हैं वो, लेकिन इब्राहिम मूसा अलैहिस्सलाम की निजात की खुशी में ज़रूर रोज़ा रखते हैं, लेकिन इत्तेबा करते हैं हम अपने नबी की कि हम सिर्फ आशूरा के 10वीं ही मुहर्रम अल-हराम को रोज़ा नहीं रखते बल्कि उससे एक दिन और पहले रोज़ा रखते मिलाकर, यानी मूसा अलैहिस्सलाम से निजात की खुशी में भी और अपने नबी की इत्तेबा में भी हम दोनों पर अमल करते हैं। तो हम चाहे किसी भी नबी की कोई भी यादगार मनाएं, कुछ भी करें, लेकिन उसमें हमारे लिए सुन्नत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तेबा और पैरवी हमारे लिए बहुत ज़रूरी है। उसके बगैर हम कोई भी इबादत अंजाम दें, चाहे उसमें कितना ही तकवा हो, खलूस हो, लिल्लाहियत हो, वो हमारी इबादत अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के यहाँ काबिल कबूल नहीं होगी जब तक कि हम उस इबादत को सुन्नत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तेबा और पैरवी के मुताबिक ना करें। तो इसलिए हमारे लिए इस मौके पर ये भी जानना बहुत ज़रूरी है कि हम इस कुर्बानी को कैसे करें। यादगार तो सुन्नत इब्राहिमी है, लेकिन जो हम मनाने जा रहे हैं, जो हम इस इबादत को अंजाम देने जा रहे हैं, उसमें सुन्नत नबवी सुन्नत मुहम्मदी की इत्तबा हमारे लिए ज़रूरी है। इस सिलसिले में सही मुस्लिम की एक रवायत अपने सामने रखी है जिसमें अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, हज़रत सद्दाद बिन औस रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की रवायत है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इन अल्लाह कतबल इहसान अला कुल्ली शय, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हर चीज़ के साथ एहसान को फ़र्ज़ कर दिया है, वाजिब करार दिया है, ज़रूरी करार दिया है। हर चीज़ के साथ आप अच्छे सलूक से पेश आएँ, अच्छा व्यवहार करें, अच्छे तरीके से उसके साथ पेश आएँ, ये हर चीज़ के साथ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने वाजिब करार दिया, ज़रूरी करार दिया है। चाहे वो इंसान हो, चाहे जानवर हो, चाहे चरिंदा हो, चाहे परिंदा हो, हर चीज़ के साथ जो हमारे मातहत हों या जिससे जिसके साथ हमारा किसी तरीके से जो है सामना हो जाए तो उसके साथ अच्छे सलूक से पेश आएँ। उसके बाद अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, फ़ैज़ा क़त्लतुम फ़अहसिनुल क़त्ला, लिहाजा जब तुम किसी को कत्ल करो तो अच्छे तरीके से कत्ल करो, मसलन क़िसास में किसी को कत्ल करना है तो अच्छे तरीके से कत्ल करना, वैदा ज़बहतुम फ़अहसिनुल ज़िबह, और जब तुम ज़बह करो तो अच्छे तरीके से ज़बह करो, यानी जानवर को ज़बह करो तो अच्छे तरीके से ज़बह करो। अच्छे तरीके से ज़बह करने का क्या मतलब है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आगे बतलाया, वलयुहिद्द अहदुकुम सफ़रतहु वलयुरिह ज़बीहतहु, तुम में से चाहिए कि हर किसी को चाहिए कि वो अपनी छुरी को तेज़ कर ले और अपने ज़बीहे को आराम पहुँचाए। यही टुकड़ा मैं असल बयान करने का मकसद था मेरा इस हदीस से कि हम जो कुर्बानी करते हैं तो बहुत सारे लोग ऐसा करते हैं कि कुर्बानी के जानवर को लेटा देते हैं, बांध देते हैं, फिर उसके बाद घर वालों से पूछते हैं छुरी कहाँ है, फिर छुरी मिलती है तो छुरी को तेज़ करते हैं, यानी जानवर बांध के आप छोड़ दिए और उसके बाद आप जो छुरी तेज़ कर रहे हैं। या इसी तरीके से बहुत सारे ऐसे लोग भी हैं जो कुर्बानी करने के लिए जानवर को लेटा दिए, छुरी भी तेज़ है, हाथ में लिए हुए हैं, उसके बाद कहने की दुआ नहीं याद है, दुआ की किताब लेकर आओ, फिर दुआ की किताब मंगाते हैं तो उसमें दुआ पढ़ते हैं, फिर उसके बाद उसमें समझ में नहीं आता है, फिर कहते हैं नहीं किसी को बुलाएं समझें कि इसमें क्या लिखा है, यहाँ पर क्या पढ़ना है, यहाँ पर क्या पढ़ना है। नहीं, आप इन सारी चीज़ों की तैयारी पहले से कर लें ताकि जब आप जानवर को लिटा दें तो लिटाने के बाद आप फिर किसी और चीज़ का इंतज़ार ना करें, आपकी छुरी तेज़ हो, आपको जो दुआएँ पढ़नी हो दुआएँ आपको याद हो, इन्नी वज्जहतु वज्हिय लिल्लज़ी फ़तरा समावाति वल-अर्ध हनीफ़ा वमा अना मिनल मुश्रिकीन, इन सलाती व नुसुकी व महयाया व मماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك امرت وانا اول المسلمين। ये दुआ है, ये भी बहुत जामे दुआ और बहुत ज़्यादा बातें इस दुआ के अंदर मौजूद हैं, लेकिन वक्त नहीं है कि मैं उन सारी बातों को आपके सामने रखूँ। बहरहाल ये दुआ पढ़ें, फिर उसके बाद اللهم منك ولك اللهم تقبل مني ومن اهل بيتي, यानी आपको अपने जानवर की कुर्बानी अपने हाथों से ज़बह करना है, तो ये दुआ पढ़ने के बाद اللهم تقبل مني ومن اهل بيتي بسم الله الله, अगर आपको इतनी सारी दुआएं नहीं याद हैं तो आप सिर्फ इतना भी पढ़ लिया اللهم تقبل مني ومن اهل بيتي بسم الله الله, और अगर इतना भी नहीं याद है तो आप बिस्मिल्लाह अल्लाह अकबर भी पढ़ करके अगर ज़बह करते हैं तो भी आपकी कुर्बानी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के यहाँ काबिल कबूल है, वरना आप सिर्फ बिस्मिल्लाह पढ़ के भी ज़बह कर देंगे तो भी आपकी कुर्बानी काबिल कबूल है। लेकिन कोशिश यही करें कि आप अपने जानवर को अपने हाथों से ही खुद ही ज़बह करें। लेकिन अगर आपके अंदर हिम्मत नहीं है, आपके अंदर जो है इतनी ताकत नहीं कि आप अपने जानवर को ज़बह करें, या आपने जानवर खुद ही पाल रखा है साल दो साल से, आपको बहुत ज़्यादा मोहब्बत है और आप महसूस कर सकते हैं कि मैं जानवर को ज़बह नहीं कर पाऊँगा, या हो सकता है थोड़ा सा जानवर को ज़बह करूँ उसके बाद मेरी हिम्मत जवाब दे दे, तो ऐसी सूरत में आप किसी से ज़बह करवाएं, तो वो शख्स जब ज़बह करेगा तो आप उसको बतलाएं कि फ़लाँ के नाम से ये कुर्बानी करना है, तो वो शख्स जो दूसरे की कुर्बानी करेगा
वो ये दुआएं पढ़ने के बाद अल्लाह तकब्बल मिन, उसके बाद जिसकी ये नाम से कुर्बानी करना है उसके नाम लेकर के वह अहले बैत ही अल्लाह तू फला की जानिब से और उसके घर वालों की जानिब से इस कुर्बानी को कबूल कर ले, वरना और फिर उसके बाद अगर कोई लेडी से कोई खातून है तो अल्लाह तकब्बल मिन उसका नाम लेने के बाद वह अहले बैत ही बस इतना ही सही फ़र्क है। आप ये कुर्बानी सुन्नत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तबा और पैरवी में ये कुर्बानी करें, कुर्बानी आपकी हो जाएगी। हाँ ये है कि कुर्बानी के जानवर को लेटाने के लिए आप कैसे जानवर को लेटाएं, आप ये समझिए कि जानवर है और ये उसका सिरा, इस तरीके से जानवर को लेटाएं, यानी दक्षिण की जानिब जानवर का सिरा हो, सर हो और इधर पीछे का हिस्सा, और आप इधर खड़े होकर के शाने पर आप पैर को रखें, दाना पैर रखें और उसके बाद कुर्बानी करें, इस तरीके से आप कुर्बानी करें, ये सुन्नत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुताबिक आपकी कुर्बानी दुरुस्त हो जाएगी। और आखिर तीसरी बात कि हम कुर्बानी करते ज़रूर हैं, लेकिन एक चीज़ जहन में हमारे नहीं रहती है कि आज के दिन हम बहुत ज़्यादा गंदगी फैलाने का सबब बनते हैं। भाई इस्लाम में सफाई सुथराई को हदीसों में आता है कि सफाई सुथराई आधा ईमान है, किसी हदीस में आता है कि सफाई सुथराई ईमान का हिस्सा है। सोचिए कि जिस मज़हब के अंदर, जिस इस्लाम के अंदर सफाई की इतनी ज़्यादा अहमियत बतलाई गई है, आज उस कौम की हालत ये है कि हमारे यहाँ गंदगी इतनी ज़्यादा पाई जाती हैं कि बाहर से कोई गैर मुस्लिम भाई हमारे जब गुजरते हैं तो सिर्फ गंदगियों को देखकर अंदाज़ा लगा लेते हैं कि लगता है कि मुसलमानों की बस्ती। सोचिए कि कितना हम इसमें पीछे रह गए कि जिस कौम में सफाई को आधा ईमान बतलाया गया, हम उस गंदगी को फैलाने का इतना ज़्यादा सबब बने कि दूसरे लोग कहते हैं कि मुसलमानों की बस्ती लग रही है या यहाँ पर मुसलमान ज़्यादा लग रहे हैं क्योंकि यहाँ पर गंदगी बहुत ज़्यादा पाई जा रही है। तो इस मौके पर जाहिर सी बात है जानवरों की जो लीद होती है या इसी तरीके से हड्डी होती है, हड्डियाँ होती हैं, बहुत ज़्यादा वाफिक मिकदार में पाई जाती हैं। तो आप ख़ास तौर से इस मौके पर, कुर्बानी के इस मौके पर ये मैसेज दें अपने बिरादरान वतन को कि हम इतनी ज़्यादा कुर्बानियाँ करने के बावजूद हमारे यहाँ सफाइयाँ इतनी ज़्यादा हैं कि आप किसी भी गली में जाएँ आप जानवर की हड्डी भी नहीं पा सकते। ये मैसेज देना है और यही हमारे इस त्यौहार का पैगाम है कि हम अपने बरादरान वतन को ये मैसेज दें कि हमारे यहाँ सफाई सुथराई इस कदर पाई जाती है कि आप अंदाज़ा नहीं लगा सकते हैं कि यहाँ पर मुसलमान रहते हैं या कोई और रहता है, वरना आज के दिन या इसी तरीके से दो चार दिन जो ईद उल अज़हा के एग्जाम होते हैं हमारे गैर मुस्लिम भाई हमारी गलियों में या ऐसी गलियों में जहाँ मुसलमान रहते हैं ज़रूरी होने के बावजूद भी उन गलियों में नहीं जाते हैं क्योंकि वो जानते हैं कि यहाँ पर गंदगियाँ ये लोग रखेंगे, जानवर काट के हड्डियाँ गोश्त इधर उधर फेंकते हैं, तो वो मजबूर हो जाते हैं कि हम नहीं जाएंगे इनकी गलियों में। तो आप सफाई किस कदर ख्याल रखें कि कोई भी गैर मुस्लिम भाई कहीं भी किसी भी गली में जाना चाहे कि बेधड़क चला जाए, उसको जर्रा बराबर महसूस ना हो कि यहाँ पर जानवर ये काट करके ये गंदगी फैलाए गए। और दूसरी बात ये भी है कि इस गंदगी में बहुत सारी बीमारियाँ भी हैं। आप गंदगी फैलाएंगे, आप अपने घर के सामने गंदगियों को फेंकेंगे तो आप भी उससे मुतासिर होंगे, आपके बच्चे भी बीमार पड़ सकते हैं, आपके घर वाले भी परेशान होंगे और फिर राहगीरों को भी परेशानी और दुश्वारियों का सामना करना पड़ सकता है। इसलिए इस मौके पर इस सफाई और सुथराई का भी खुसूसी ख्याल रखना हमारे लिए इंतहाई ज़रूरी है। आखिर में अल्लाह रब्बुल इज्जत से मैं दुआ करता हूँ कि अल्लाह आलमीन हम तमाम लोगों को किताब व सुन्नत सहीह के मुताबिक कुर्बानी जैसी अजीम इबादत को अंजाम देने की तौफीक अता फरमाए। इस सुन्नत इब्राहिमी को अदा करने के लिए सुन्नत मुहम्मदी की इत्तबा और पैरवी हमारे लिए वाजिब और ज़रूरी जो है, उसी सुन्नत मुहम्मदी के मुताबिक हमें अपनी कुर्बानी को करने की तौफीक अता फरमाए और हम तमाम लोगों की कुर्बानियों को कबूल फरमाए। आमीन तक़ब्बल या रब्बल आलमीन। إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد